नमस्कार दोस्तों, एक्सपेरिमेंट पर यूट्यूब चैनल के एक नए वीडियो में स्वागत करते हैं। गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं हॉर्न है। गाइज जैसे इसमें करंट आता है तो ये बजता है। और गाइज मेरे पास साथ ही साथ एक चीज़ है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। गाइज ये है स्पीकर। गाइज इसमें भी अगर हम लोग करंट देते हैं तो गाइज ये भी बजता है। तो गाइज क्या होगा अगर हम लोग हॉर्न की जगह पे ये वाला स्पीकर को यदि रिप्लेस कर दें तो क्या ये भी हॉर्न की तरह बजेगा या फिर एक झटका में ये खराब हो जाएगा। तो गाइज वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। तो गाइज चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको कंफर्म करा देना चाहता हूँ कि ये वाला जो स्पीकर है ये वर्केबल है। तो गाइज़ मेरे पास कोई एम्पलीफायर नहीं है, जिस वजह से मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जो सोलर पैनल का जो वायर्स आता है उसी का हम यूज़ करने वाले हैं। और इसमें थोड़ा थोड़ा आवाज़ आएगा तो मैं यहाँ पर जो है माइक को अपना सेट कर देता हूँ। तो गाइज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मैंने माइक को सेट कर लिया है। गाइज़ अब क्या करेंगे, यहाँ पर जो मेरे पास माइनस टू प्लस पे जो है वो हम प्लग इन कर देते हैं। तो गाइज़ आपको थोड़ा थोड़ा कर आवाज़ सुनाई दे रहा होगा। तो गाइज़ इसका मतलब ये है कि ये वाला जो है स्पीकर सही है। तो गाइज़ अब हम एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। दोस्तों आप देखते हैं ये जो है खुल के बाहर आ चुका है। गाइज़ अब हम इसको खोल लेंगे और गाइज़ अब यहाँ पे जो दो वायर्स आता है वहाँ पे हम सिंपली ये वाला जो स्पीकर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो स्पीकर है इस स्पीकर को हम लोग लगा देंगे। तो चलिए देखते हैं क्या होगा। तो गाइज़ अब मैंने दोनों वायर्स को जो है यहाँ पे फिट कर लिया है। आप लोग देख सकते हैं गाइज़ मैंने जो इसके दोनों वायर्स को इस दोनों के हॉर्न के जो वायर है उसमें फिट कर लिया है। और गाइज़ आप जो है इस हॉर्न को स्टार्ट करने की बारी है। तो गाइज़ हॉर्न को अब ऑन करते हैं। हॉर्न स्टार्ट्स इन 3, 2, 1। तो गाइज़ आप देख सकते हैं कुछ खास असर इसमें नहीं हो रहा है। गाइज़ सिर्फ ये आगे पीछे हो रहा है और गाइज़ इसमें कुछ नहीं हो रहा है। लेकिन जो हॉर्न था वो बहुत ज़ोर से आवाज़ करता है, लेकिन ये जो है कुछ आवाज़ नहीं कर रहा है, ये सिर्फ थोड़ा आगे पीछे हो रहा है और कुछ नहीं हो रहा है। तो गाइज़ हॉर्न की जगह अगर हम लोग स्पीकर को रिप्लेस कर दे तो इससे कुछ खास अंतर नहीं होने वाला है। तो गाइज़ आप लोग देख सकते हैं इसमें कुछ खास अंतर नहीं पड़ा। तो गाइज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो चाहते तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।